में रहती थी, इधर रॉयल फैमिली रहती थी। गर्मियों के दिनों में यहीं रहा करती थी, बाकी टाइम में आमिर। पहले किला ये बनाए, बाद में आमिर पहले। अच्छा। ये सामने रखी जो हैंड कूलर है, उस ज़माने के जो 70वीं सेंचुरी में रानी के बेडरूम में लगा के हाथ से चलाए जाते थे, लाइट वगैरह नहीं हुआ करती, दोनों साइड के कूलर। ये हाथी पर रखने का होदा है, इस पर राजा बैठ के एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। ये नगाड़े ये बजा के पब्लिक को एकत्रित की जाती थी। ये दीवाने आम के नाम से जानते, सुबट मेवात, जो आपने बोल वचन की शूटिंग देखी, इसी में मस्जिद बना करके नमाज अदा की गई। अच्छा। ये सामने बना हुआ है डब्लू स्टार, ये 2020 में जयपुर महाराजा पद्मनाभ सिंह जी उन्होंने पार्टी की थी तो उन्होंने बनवाया था। बाकी फिर ऐसे कैसे खड़ा करके लाइट डेकोरेशन वगैरह के लिए। क्या है, क्या चीज़ ये डब्लू दिख रहा है, उस साइड से स्टार। अच्छा, ऐसे दिख रहा है ना, उनको डब्लू दिख रहा है, मुझे रहना इतनी सारी चीजें तुम सीख रहे हो। चलो आगे। ले जाओ।